सो गाइस, मैं ऐसे ही अपने रोजमर्रा के फालतू काम कर रहा था, तभी मेरे दिमाग में एक आइडिया आता है, क्यों ना एक वीडियो रिकॉर्ड की जाए। आ गया मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करने। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि फिर आ गया है। एनीवेज, चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। मेरा मन कर रहा है ये एकदम स्कैरी गेम खेलूं। भाई फ्रेडी फाज़बेयर आएगा क्या? एनीवेज, आई डोंट थिंक सो। हमें इसमें से कुछ खेलना चाहिए। ये क्या स्कैरी शोवरामा भाई? अबे छी यार, ये कैसे गेम्स है इसमें? थोड़ा सा यहाँ पे सिस्टम टाइट चल रहा है। नाइट 6 7 भाई साहब, हटाओ यार इसे। इससे बढ़िया मैं कोई अच्छा गेम ना खेल लूँ, कोई एस्केप वाला खेलते हैं। एस्केप सुना? ए भगवान, ब्रेन रॉट, एस्केप, पता नहीं क्या क्या एस्केप करना होता है ब्रेन रॉट के लिए। तो देखो भाई साहब, एस्केप सुनामी, एस्केप ये वो एस्केप वो एस्केप ओ ए ए आ ए ओ ए ए ए आ ए ए ओ ए ए आ। एनीवेज, हैं गीगा चैड, कॉपीराइट नहीं चाहिए। एनीवेज, एस्केप कुछ भी लगा देते हैं। ये पता नहीं टेक्नोलॉजी पता नहीं क्या। हाँ अब सही है ना, अब आएगा कुछ अच्छा। हे भगवान, एस्केप नॉकआउट फॉर नॉकआउट तक नहीं खेला मैंने, ये क्यों खेलूंगा मैं? एस्केप गेटिंग श्रेड। नहीं तो मैं एक काम करो, ये बोल रहा है एस्केप पॉपी प्ले टाइम फॉर ब्रेन रॉट, है ना? ये सही रहेगा। एस्केप ये फॉर ब्रो, एस्केप ये फॉर वो, एस्केप वो फॉर ये, पता नहीं क्या क्या चीज़ें इन्होंने एस्केप वेस्केप से ये देखो, सर्वाइव डिजास्टर फॉर ब्रेन रॉट। मैं सर्वाइव डिजास्टर करके करूँगा क्या भाई? मैं डिजास्टर सर्वाइव करके, कोई मुझ पे इतनी सी कृपा करके मुझे ये बता दे कि मैं डिजास्टर सर्वाइव करके करूँगा भी क्या। और देखो, क्लाइंब वार्म टावर फॉर ब्रेन रॉट। हे भगवान, मैं अपनी जान जोखिम में ब्रेन रॉट के लिए डालूंगा कि मुझे उससे पैसे मिले। फॉर रियल ब्रो, मैं यहाँ पे मैं अपनी जान जोखिम में डालूं भाई। मैं तो एस्केप वाले गेम्स कुछ खेल लेता हूँ। ये आ रहे हैं ना, एस्केप कार्निवल ऑफ टेरर ऑबी, अच्छा लग रहा है, चलो खेलते हैं। आ गया मैं इसके अंदर फाइनली। 2 मिनट बाद मुझे एक गेम प्लेएबल मिल ही गया। एनीवेज, लेट्स स्टार्ट द गेम। अच्छा तो लग रहा है। अरे भाई देखो, आने से पहले तो ये बोल रहे हैं कि भाई टीम वो क्या बोलते हैं इसे, कम्युनिटी, जो भी ग्रुप ज्वाइन कर लो भाई हमारा। अगर मैंने ग्रुप ज्वाइन कर लिया तो ये लोग मुझे देंगे क्या? वो सब छोड़ो, चलो भाई। एक सेकंड, मोमोज वाला। एनीवेज, और एक सेकंड, ये बच्चा यहाँ पे ग्रीन बलून लेके, और भाई इसका मोमोज वाला क्यों है? क्या क्या चल रहा है भाई यहाँ पे? वी हैव बीन लॉक्ड इन द अबैंडन्ड कार्नी। ओके, ये क्या लिखा है भाई? इतनी गंदी क्वालिटी, घंटा कुछ नहीं दिख रहा मुझे, आप लोगों को भी नहीं दिख रहा होगा। अरे चुप रहे यार, एक ही चीज को 10-15 बार दोहराएगा तो मैं क्या करूँगा? हट, चुप, बिल्कुल चुप, आवाज नहीं आती। इसमें बैठ के जाना है? नहीं, इस पे ओके। मैं इतना बोला क्यों बन रहा हूँ? इतना तो जानता हूँ इसमें करना क्या है। ठीक है भाई, फुल ईस्टर एग्स ढूंढ रहा हूँ मैं, पता चल रहा है ईस्टर एग्स मेरे से रह गए। इस छेद से बाहर निकल सकता है क्या? पता ना, अगर आपको कुछ ईस्टर एग्स के बारे में मालूम हो तो ज़रूर बता। बहुत बढ़िया, आने की देर नहीं हुई। टैक, ओहो भाई, ये क्या था? अभी तो बलून उड़ रहा है। थैंक यू रास्ता बताने के लिए। एनीवेज, व्हाट द हेल इज दैट ब्रो? go go go, ouch, that's gonna hurt। भाई मान लो कोई तुम्हें दांत से चुपड़ चुपड़ के खा रहा है, तुम्हें दर्द नहीं होगा? आउच, ऑब्वियस सी बात है भाई। हाँ, तो भाई ये इतनी गंदी आवाज कैसे कर सकता है? कम ऑन यार, इतनी अजीब सी आवाज निकल रही है इसमें से। आराम से आ गए हम लोग यहाँ पे।
टेलीपोर्टेशन जुत्सु, ये यहाँ पे कैसे आ गया? क्विकली थ्रू हेयर, looks like some kind of boiler room है। बॉयलर रूम क्या ये हमें बॉयल करेंगे क्या भाई? हम तो इंसान है, कच्चा इंसान का। अरे भाई आग लगा दी, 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 आग लगा दी। ये बहुत बढ़िया। एनीवेज चलो, प्लीज इस बार नहीं, इस बार। एनीवेज चलो, तो कुछ नहीं करेगा ना? कुछ करेगा नहीं करेगा? हाँ चल ठीक, अच्छा बच्चा कुछ करेगा। देखा, सोचो कि मैं यहाँ से आगे होता। चेक पॉइंट जला देता है मेरे को अभी। एनीवेज आगे बढ़ते चलो, मंजिल पे मंजिल पे मत रुको, क्या बोलने वाला था मैं अभी? मंजिल के लिए मत रुको, हाँ ये तब भी चाहिए। चलो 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 चलो, हाथ आएगा अंदर से, फिर उस पर चपड़ पकड़ लिया था मेरे को तो। ये हट जा बे, हट। हाँ भाई, यहाँ पे जल्दी से। बहुत बढ़िया। शर्ट मैं तो पीछे आ जाऊंगा। ओ ओके। मैंने चेक पॉइंट नहीं देख पाया था भाई साहब, लिखा आया था। ओह, फिर टपक गया। बताओ, गिव योरसेल्फ अ हाई फाइव, मतलब बहुत ऊंचा 5। एनीवेज हाई फाइव, मैं तो हाई फाइव बोलता था सच में। मेरे को इसको पढ़ने के बाद समझ में आया, हाई फाइव ऐसे बोलते हैं। मुझे तो यही लगता था हाई फाइव होता है। एनीवेज पसंद करोगे क्या आप लोग मेरे साथ खेलना ऐसी हॉबीज में? वो पहले से मोमोज वाली गई क्या? चली गई। एनीवेज अनी भैयू नाम है मेरी आईडी का, ANI_BHW भाई 5 बार, 5 बार आई को जैसे 4 बार को तो क्वार्टर बोलते हैं भाई, 5 को क्या बोलते हैं ये नहीं पता। तो 5 बार आई है, ठीक है। आईडी पर रिक्वेस्ट भेजना, मैं रात को ज़रूर देखूँगा, मतलब एक्सेप्ट करूँगा। वैसे मुझे लग नहीं रहा आप में से कोई भेजने भी वाला। बहुत बढ़िया। लास्ट जंप मिस कर लिया मैंने, इतना गुस्सा हो रहा है, कुछ तोड़ना है मुझे। अपना गाली तोड़ लिया यार। एनीवेज कोई बात नहीं, आगे बढ़ते चलो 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 चलो। ओके बहुत हो गया, आगे बढ़। भाई मेरी रिकॉर्डिंग आवाज़ कम करो यार, इतनी तेज़ आवाज़ आ रही है, मेरा दिमाग खराब हो रहा है। एनीवेज हाँ, मैं जानबूझ के नहीं गिरा, पक्का रिकॉर्डिंग। हाँ अभी तो डेड था सीधे। चलो भाई, लास्ट जंप आ गए। जान में जाना है। प्रोबेबली मैं यहाँ से तो बिल्कुल नहीं गिरूंगा, ये तो बड़ा ही आसान लग रहा है ना। अरे इससे तो कौन ही गिरेगा, नहीं तो यार इतना आसान है यार ये तो। एनीवेज चलो चलो चलो, बढ़ते चलो, रुकना बिल्कुल नहीं है, रुके तो समझ लो मंजिल गई दूर। ओके मैंने खुद से गाना बना लिया, पर चलो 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 चलो, दोबारा चलते ही रहो, रुकना तो है ही नहीं। कम से कम पॉपी प्ले टाइम आधा तो पार कर ही लेना है। एनीवेज चलो, नीचे जा। हाँ अच्छा बच्चा, नीचे जा। हाँ ये भी अच्छा बच्चा है। नीचे जा, जाते कि नहीं? हाँ चला। अब
वॉल ऐप मारने की चुल वॉल ऐप मारने की चुल। एनीवेज मैं यहाँ पे दोबारा से चूर चूर हो गया। हट बे, नीचे चल। आज मैं नहीं मानूंगा। बेटर लक नेक्स्ट टाइम। भाई एक बात बताओ, मान लो ये गेम रियल में है और तुम इनमें से किसी चीज़ में खो जाते हो, तो फिर बेटर लक नेक्स्ट टाइम देने का मतलब क्या बनता है? हाँ मतलब ये तो गेम है, चलो भाई उसमें क्या मतलब। हाँ एनीवेज मेरे को लग रहा भाई चेसिंग वेस। ओबे ये कहाँ से आ जाता है यार? इसके पास टेलीपोर्टेशन जुत्सु है क्या? ये देखो हरा गुब्बारा लेके दोबारा आ गया। गल्प, आई कैन हियर अ क्लाउन लाफिंग, मेक योर फेरिस व्हील। अरे मुझे नहीं पता यार क्या लिखा था इसने। एक तो इतनी क्वालिटी खराब है, वॉइस ओवर करने के वक्त में दिखती भी नहीं है। हानि तो चुप। अरे तो फिर वो चुप। हानि तो यार दिमाग खराब कर दिया मैंने। अरे भाई साहब इसके पास भी है टेलीपोर्टेशन जुत्सु। भाई यार ये पूरा एरिया ही श्रापित है। हानि तो अगली बार से मैं नहीं आऊंगा। बचा लो प्लीज कोई मेरे को इस क्लाउन से, ये टक्का डालेगा मैनू। पाजो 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 पाजो। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ बच गया। एक काम करते हैं, इसको फंसा सकते हैं क्या? आई डोंट थिंक सो। ये मेरे पीछे हाथ धो के पड़ा। हाथ धो के तो नहीं, मुँह हाथ धो के सब पड़ा। अरे यार अगर वो मुँह धुलेगा तो उसका तो मेकअप उतर जाएगा। भाई छोड़ दे भाई, हाथ जान ले। ओ तेरी, मैंने फंसा दिया उसे। अबे निंजा टेक्निक, और हम आ गए पिंक वाले में, बैठ गए अंदर। बस कैमरा एंगल सही कर लेता हूँ। आ गया मैं यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या करना है? उतरना है क्या? आई थिंक सो। कुछ करना है क्या? है अपने आप? ये कैसे? प्लेयर के पास भी है टेलीपोर्टेशन जुत्सु। मैं नहीं मानता। नहीं तो भाई साहब हर किसी के पास है टेलीपोर्टेशन जुत्सु यार। गाइस रिकॉर्डिंग करप्ट हो गई। जिंदगी में पहली बार मुझे खुद पे प्राउड हो रहा है, वो भी एक ऐसी चीज पर जिस पर मुझे नहीं होना चाहिए। दोबारा से पूरा कंप्लीट करना पड़ेगा। मिलता हूँ पूरा कंप्लीट करके।